अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इर्तज़ा टेक्निकल सॉल्यूशन। जी मेरे दोस्तों, मेरा नाम है इंजीनियर रज़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इर्तज़ा टेक्निकल सॉल्यूशन। आज मैं आपको कुछ बहुत ही अहम बातें बताने वाला हूं। जो लोग सोलर लगवाना चाह रहे हैं या सोलर लगवाने का सोच रहे हैं, यानी कि स्ट्रक्चर के बारे में ये वीडियो अपना बहुत ही अहम होने वाली है। इसमें आपको बहुत ही अहम बातें बताई जाएंगी कि आप अपने स्ट्रक्चर को किस तरह महफूज रख सकते हैं। रिसेंटली आंधी तूफान की वजह से कुछ लोगों के शेड जो है ना वो बिल्कुल ही अपना उड़ गया है और पैनल वगैरह भी यानी कि एक जगह से दूसरी जगह चले गए हैं। यानी कि बहुत ही हैवी नुकसान हुआ है कुछ लोगों का। तो उसको देखते हुए, उसको मद्देनजर रखते हुए मैं ये वीडियो बना रहा हूं ताकि उन लोगों को भी पता चले कि हम अपने स्ट्रक्चर को, हम अपनी पैनल्स को किस तरह महफूज रख सकते हैं। और रिसेंटली जो है ना कुछ लोगों का बहुत ही लाखों का नुकसान हुआ है, ठीक है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा बंदे परेशान है। यार ये हमारा क्या, हमने सोलर लगवाई थी, इन्वेस्टमेंट की है, हमें बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है इसकी वजह से, लिहाजा इसके लिए हमें क्या सोल्यूशन करना चाहिए। तो उस सोल्यूशन को लेकर मैं हाजिर हुआ हूं कि इसके लिए जो है ना आप कैसे अपना सिस्टम जो है ना, अपना सोलर सिस्टम लाइफ टाइम के लिए महफूज रख सकते हैं। उसमें चंद एक अहम बातें बताने वाला हूँ। जी फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की नई से नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। बाकी ये देखें, वीडियो के हम मेन पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। ये हमारे पास सोलर पैनल है, ठीक है। तो इनको महफूज रखने के लिए ना मैं कुछ चीजें लेके आया हूँ। ये देखें जी, ये एल्यूमिनियम के बने हुए हैं मिड क्लम्प और एंड क्लम्प, ये आप चेक कर सकते हैं। ये मिड क्लम्प, इसको कहते हैं मिड क्लम्प, ठीक है। और इसमें एक और किस्म का होता है, ये भी है मिड क्लम्प, सॉलिड में, दरमियान में सॉलिड है, बाकी ये इस तरह है, ठीक है, शेप में दोनों मिड क्लम्प है। और ये है अपना, इसका अपना फ्रंट व्यू है, ठीक है। इसको आप दो पैनल के दरमियान में लगा सकते हैं। ये देखें, इस तरह ये दो पैनल लगे हुए हैं, इन दोनों के दरमियान में जो है ना आप इसको ऐसे लगा सकते हैं, ऐसे, ये देखें जी, इसको ऐसे लगा सकते हैं। होता क्या है, इसको ऐसे लगाने का मकसद क्या है कि अक्सर लोगों के पैनल क्या होते हैं, अक्सर लोगों के पैनल की जो है ना, ये वाला जो एल्यूमिनियम का हिस्सा है ना, ये वाला एल्यूमिनियम का हिस्सा जो है, ठीक है, ये टूट जाता है, ठीक है। जब ज्यादा तूफान आता है, ज्यादा कुछ इस तरह की चीजें आती हैं, ये जो वाला हिस्सा जो है ना टूट जाता है, ठीक है। इसको टूटने की वजह से जो है ना होता क्या है, सिर्फ इसकी बैक साइड पे नट बोल्ट लगाया जाता है, बस सिंपल, ठीक है। ये वाला नट बोल्ट पैनल को जो सुराख होता है पीछे, उसके पीछे ये नट बोल्ट लगाया जाता है, जिसकी वजह से जो है ना वो सारा यानी कि वजन इस एल्यूमिनियम के जो शीट है ना बैक वाली, उस शीट के ऊपर आ रहा होता है, ठीक है। तो इस सिर्फ नट को आपने नहीं लगाना, ना नट बोल्ट को नहीं लगाना, इसके लिए सिर्फ आपने आपने इसको ऊपर से पकड़ करनी है। इसके एल्यूमिनियम को ऊपर से पकड़, इधर से ऊपर पकड़ होगी तो ये हमारा जो है ना पैनल, ये टूटेगा नहीं, इसका एल्यूमिनियम, ठीक है। तो अगर नीचे से नट लगा देंगे, खाली नट लग जाएगा, तो जब तूफान ज्यादा आएगा तो उसके लिए जो है आपको नुकसान हो सकता है। तो इसके साथ आपने ये वाशल वगैरह लाजमी रखनी है। ये देखें, ये जिस्ती की वाशल है, ठीक है। ये भी पैनल के जो है ना आर पार आपने लाजमी रखनी है, ठीक है। और इसके साथ ये है एंड क्लम्प, इनको कहते हैं एंड क्लम्प, ठीक है। ये पैनल के एंड वाली साइड पे लगाते हैं इसको, यानी कि जो पैनल इधर से दरमियान में ये लग गया, ठीक है। अगर ऊपर से आप देखना है तो ऊपर आपने ये वाला पैनल, ऊपर आपने ये लगाना क्लम्प, ठीक है। इसको भी आप ऐसे लगा सकते हैं, ये देखें, ऐसे लगा के नीचे आपने जो है ना नट लगा देना है, इधर इधर नट लगा देना, ऊपर से देखिए पकड़ होगी इसकी। ये पैनल जो है ना वो हो जाएगा नहीं, अगर जाएगा भी जो है अंदर से ये टूटेगा, लेकिन टूटता नहीं, इतना पैनल हैवी होता है, ये हैवी शीट होती है। अक्सर ये एल्यूमिनियम जो है ना इसका वो टूट जाता है। इसके लिए जो ना आपने ये एंड क्लम्प लगाना है और ये मिड क्लम्प लगाना है। और उससे भी ज्यादा अगर आपको कोई शेड है, ठीक है, शेड के लिए फिर आप ये वाला फार्मूला यूज कर सकते हैं। दोनों पैनल के दरमियान में आप ये लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके साथ आप शेड में जो है ना आपका वो लोहे का अगर शेड है तो आप इसको ऐसे लगा सकते हैं। ये वाली हुक लगाएं आप, ये देखें, ये हुक है इस तरह बनी हुई, ठीक है। तो इसके साथ आपने ये एसएस का नट लगा के, हुक भी आपने कोई अच्छी रखनी है, भारी रखनी है, यानी कि ये ना कि ये खुल जाए, ये यानी कि वो सही हैवी होनी चाहिए। ये वाली हुक, एल हुक इसको कहते हैं। ये ऐसे लगाते हैं जो लोग गार्डर लगाते हैं, जो चैनल लगाते हैं, लोहे के बनाते हैं, शेड कस्टमाइज स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसके ऊपर ये वाली चीज एल्यूमिनियम के आपने ये मिड क्लम्प लाजमी लगवाने हैं, ठीक है। इसके बगैर आपने ये शेड वगैरह किसी बंदे से नहीं लगवाना। कुछ लोग क्या करते हैं, ये हाली हुक्स लगा देते हैं नीचे की तरफ, ठीक है। इसको नीचे से इस तरह पकड़ के नीचे ये हुक लगा देते हैं, ऐसे ऐसे पकड़ के नीचे पैनल का जो सुराख होता है उसमें ये हुक लगा के उसको टाइट कर देते हैं। नहीं, इसमें आपने ये वाली चीज जो है ना, ये मिड क्लम्प और एंड क्लम्प लाजमी लगवाने हैं। और उसके ऊपर और नीचे ये वाशलें, दो वाशलें लाजमी रखवानी है, ठीक है। ये काम आपने लाजमी करना है। अगर आपके चैनल है L2 L3 L4 5 जो भी पैनल है आपका, ठीक है, उसके साथ जो है ना आपने ये काम करना है। उसके दरमियान जिस तरह ये पैनल है हमारा, ठीक है, इसके दरमियान में ऐसे लगे होते हैं, ऐसे हमारे दो पैनल आते हैं, ऐसे ही है ना, वर्टिकल ऐसे दो पैनल आते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के दरमियान में आपने क्या करना है, इन दोनों के दरमियान में आपने ये मिड क्लम्प लाजमी लगवाना है। इस तरह ये लगवा के, इस तरह लगा के आपने इसके साथ ये वाला बोल्ट लगा देना है। बोल्ट लगा के ऐसे
ऐसे बॉर्डर लगा दे, समझे ये दो पैनल है, इन दोनों के दरमियान में ये आपने ऐसे लगा देना है, मिड क्लैंप लगा देना है, और नीचे से आपने जो नट के साथ वाशर रखनी है, वाशर लाजमी रखनी है, ठीक है। ये वाली वाशर है, ये जिस तरह ये वाली वाशर आके आपने इसको टाइट कर देना है, ठीक है। और कोशिश करें कि ऊपर वाली साइड पे भी आप वाशर रखें कोई, और वाशर भी रखें एसएस की रखें, ठीक है। आम वाशर को जंग लग जाता है लेकिन एसएस को जंग नहीं लगता, ठीक है। इसके साथ आप ऐसे रख सकते हैं, दो पैनल को इस L2 L3 के ऊपर आप लगा सकते हैं। इसमें ये सुराख होता है दरमियान में, इसके थ्रू जो है ना आप मिड क्लैंप ऐसे लगा के जो है ना इस तरह, तो आप इसको मजबूत बना सकते हैं। और नीचे से अगर आपने नट लगाया हुआ है वो भी बेस्ट है, ठीक है। नीचे से नट लगाएं, नट के साथ एक तो मजबूती है इसकी, डबल मजबूती ये है कि मिड क्लैंप और एंड क्लैंप, ये ऊपर से भी पकड़ नीचे से भी पकड़, इस तरह आपका यानी कि पैनल जो है ना कुछ नहीं होगा। और दूसरी बात, इसके अलावा जो अहम बात है वो ये है कि आपने ऊपर से तो मजबूती कर दी, अब स्ट्रक्चर को भी मजबूत करना है आपने। L2 L3 के नीचे जो फाउंडेशन है, नीचे जो सपोर्ट है, उसको आपने कैसे मजबूत करना है, इसके लिए ये वीडियो के साथ साथ एक वीडियो चल रही है, इसको आप गौर से देखें। इसको एक एंगल को आपने बिल्कुल स्ट्रेट लगा देना है, स्ट्रेट लगा के आपने नट बोल्ट और राउल बोल्ट के साथ आपने इसको नीचे लगा देना है, ताकि यानी कि नीचे से भी मजबूती हो। ये ना हो कि आपकी जो सपोर्ट है नीचे लगी, ये सपोर्ट लगी हुई है, अंधेरी तूफान है, ये नीचे से उखड़ जाए। एक तो फाउंडेशन बना रहे हैं, ठीक है। फाउंडेशन खाली बजरी सीमेंट रेत नहीं डालना, ये मेरी बात गौर से सुने। सीमेंट बजरी रेत डाल के आपने सिर्फ फाउंडेशन नहीं बना देनी, ठीक है। अगर आप ज्यादा मजबूती चाहते हैं तो फाउंडेशन के बजरी रेत सीमेंट के अंदर आपने लोहे का बना ले, एक एंगल बनानी है L टाइप या इस तरह ये के U टाइप बना लेनी है। उसको पहले आपने रावल बोर्ड के साथ ऐसे जमीन के ऊपर लगा देना, ऐसे लगा देना जमीन के साथ लगा के रावल बोर्ड लगा के, ठीक है। उसका ये इस तरह एंगल बना, उसके ऊपर सीमेंट बजरी रेत वगैरह डालें, ठीक है, ताकि यानी कि ये आपका जो फाउंडेशन बनाइए ये भी ऊपर यानी ऊपर ना उठे। अक्सर आप बना देते हैं सीमेंट बजरी रेत डाल देते हैं ऊपर, ठीक है, जरा सा वो तूफान है तो वो आपका पूरे का पूरा फाउंडेशन जो है ऐसे ऊपर उठ जाता है, ठीक है। और इस तरह लगा दे ताकि जो है ना वो मजबूत जो है ना इस तरह, यानी कि जिस तरह सरिया डालते हैं ना अपना किसी दीवार को मजबूत बनाने के लिए, जब आप उसकी फाउंडेशन बनाते हैं दरवाजे की, सरिया डालते हैं, सरिये किस तरह एंगल बने होते हैं इस तरह के, ठीक है। उसके अंदर फिर वो सीमेंट बजरी रेत डालते हैं तो वो मजबूती होती है ज्यादा। इस तरह आपने फाउंडेशन को इस तरह मजबूत करना है। और साथ साथ अगर आपने ये फाउंडेशन को मजबूत कर लिया, और साथ एक और भी साथ है कि एक एंगल लगा दी जाए ऐसे ना, हर पैनल के साथ ना इस तरह की एंगल हो, ठीक है। तो जिस तरह बैक साइड है ना, बैक लेग है उसकी, बैक लेग के साथ इस तरह ये जा रही है। ये मैं वीडियो भी आपको चेक कराता हूँ, ये देखें, साथ साथ वीडियो भी मैं दिखा रहा हूँ आपको कि इसके को आपने कैसे मजबूत करना है। इस तरह एंगल लगी है, इसके साथ रावल बोल्ट के साथ जो है ना वो उसको लगा के ऊपर जो है ना आपने इस पूरी अपनी बैक सपोर्ट के साथ पूरी एंगल लगा के रावल बोल्ट की मदद से उसको मजबूत कर देना, या वेल्ड कर लेना है। वेल्ड करके जो है ना आप इसको मजबूत बना सकते हैं अपने स्ट्रक्चर को, ठीक है। और इसके अलावा जो है ना एक और भी बात है कि कुछ मिलती है इस तरह, कुछ इस तरह L2 स्टैंड लगे हुए हैं, ठीक है, L2 स्टैंड लगे हुए हैं। इधर जो है ना वो एक तार मिलती है, वायर मिलती है, ठीक है, जिसको बोलते हैं खिच्चे डाल देते हैं, ठीक है। आपने क्या करना है कि इधर से इसको लगा के, इसके साथ फाउंडेशन लगा के आप किसी दीवार के साथ खिंच लगा देनी है, ताकि ये वाला स्ट्रक्चर जो है ना ऊपर की तरफ ना जाए, ठीक है। ये भी एक ट्रिक है, वो खिंचे लगा के जो है ना आप अपने यानी कि स्ट्रक्चर को मजबूत बना सकते हैं। इस तरह भी फाउंडेशन बना के और एंगल की जो है ना पूरी लेंथ को लगा के भी मजबूत बना सकते हैं। ये चंद एक बातें थी जो मैंने आपको बहुत ही अहम बातें बताई हैं। अगर आप इन बातों पे अमल करते हैं तो आपका स्ट्रक्चर, आपका पैनल भी महफूज होगा, आपका स्ट्रक्चर भी नहीं उखड़ेगा। ये सारी चीजें यानी कि इसमें कंबाइन आ जाएंगी। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ दोबारा मिलेंगे, तब तक मुझे इजाजत दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज।